हेलो गाइस, वेलकम टू टेकी यासर यूट्यूब चैनल। और गाइस फाइनली हमारे पास आ चुका है Redmi की तरफ से Redmi Note 10। जी हाँ, 464 वाला वेरिएंट है जो कि 12,000 रुपए की प्राइस पॉइंट पे आपको देखने को मिलता है। तो आज की इस वीडियो में करेंगे यहाँ पर इसकी अनबॉक्सिंग एंड मेरे फर्स्ट एंड ऑनेस्ट इंप्रेशन जो आप लोग के साथ में शेयर करने वाला हूँ। वैसे आपको बता दूं, मैंने यहाँ पर ये Amazon से परचेज करा हूँ, तो कर देना वीडियो को लाइक। वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हम 3,000 लाइक्स का। आई होप यहाँ पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। कुछ इस तरीके का आपको Redmi Note 10 का बॉक्स देखने को मिलता है। ये Amazon से परचेज करो, इंडियन रिटेल यूनिट है। Redmi Note 10 लिखा हुआ है, मेड इन इंडिया लिखा हुआ है, कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह मेंशन करे गए एंड इंडियाज नंबर 1 स्मार्टफोन ब्रांड लिखा हुआ है। अब नंबर 1 सारे ब्रांड क्लेम करते हैं, तो नंबर 2 कौन सा है मुझे जरूर बताना नीचे कमेंट्स में। राइट साइड में Redmi Note 10 की ब्रांडिंग है, लेफ्ट साइड में ब्रांडिंग है, पीछे की तरफ अगर आप देखोगे कुछ स्पेसिफिकेशन वगैरह यहाँ पर मेंशन करे गए, मेड इन इंडिया लिखा हुआ है। एज वेल एज यहाँ पर फ्रॉस्ट व्हाइट कलर में हमने यहाँ पर परचेज करे 464। ये 464 के चक्कर में अनबॉक्सिंग आपको थोड़ी लेट देखने को मिल रही है क्योंकि ये इजीली अवेलेबल नहीं है एंड मुझे अनबॉक्सिंग भी यहाँ पर यही डिवाइस की करना था क्योंकि 12,000 में मुझे देखना था Redmi एक्चुअल में यहाँ पर क्या प्रोवाइड करा रहा है। तो चलिए जल्दी से यहाँ पर हम इसे जो सील है उसको ब्रेक कर देते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पर ये आपको 2 सील देखने को मिल जाती है। तो गाइस जल्दी से हम यहाँ पर इसे अनबॉक्स कर लेते हैं और देख लेते हैं हमें क्या कुछ एग्जैक्टली में जो है रिटेल यूनिट में कंटेंट देखने को मिलता है। तो इसे फिलहाल के लिए रख देते हैं यहाँ पर साइड में। और आप देख सकते हो यहाँ पर आपको जो है हमारा सबसे पहले डिवाइस देखने को मिलता है क्योंकि हमने व्हाइट कलर में मंगाया। आप देख सकते हो अभी फिलहाल के लिए इसे रख देते हैं साइड में। और कंटेंट की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो ओके, तो सिम इजेक्टर पिन आपको देखने को मिलती है जो कि अभी हमें यूज में आएगी, तो इसे फिलहाल के लिए निकाल के रख देते हैं साइड में। एंड नेक्स्ट अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बुकलेट है, आपको पढ़ना है, पढ़ सकते हो, डॉक्यूमेंटेशन। एंड यहाँ पर आपको एक केस देखने को मिल जाता है। क्वालिटी देखते हैं हम यहाँ पर कैसी देखने को मिलती है। तो ओके, तो ठीक है, मतलब बहुत अच्छी क्वालिटी तो नहीं बोलूंगा, एवरेज सी जो है आपको टीपीयू केस देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर एक बहुत ही बड़ा सी चार्जर मुझे नजर आ रहा है और आप देख सकते हो काफी टाइट यहाँ पर पैकेजिंग है। ओके, बहुत ज्यादा टाइट है। ओके, फाइनली हमने इसे निकाल दिए बहुत स्ट्रगल करने के बाद। और आप यहाँ पर देख सकते हो 33 वॉट का जो है आपको फास्ट चार्जर बॉक्स में देखने को मिल रहा है। ये प्राइस पॉइंट पे काफी बढ़िया बात है। एंड यहाँ पर आई बिलीव आपको जो है टाइप सी वाला जो है आपको केबल देखने को मिल जाता है। तो ये कुछ आपको बॉक्स कंटेंट देखने को मिलेंगे Redmi Note 10 के इंडियन रिटेल यूनिट में। ये हमारा मेन डिवाइस Redmi Note 10 का व्हाइट कलर 464 वाला वेरिएंट। देखते हैं कैसे इसकी इन हैंड फील और बाकी के प्लेसमेंट वगैरह देखते हैं। इसे रख देते हैं हम यहाँ पर साइड में। ओके, तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा Redmi Note 10 का फ्रॉस्ट व्हाइट कलर। काफी जबरदस्त लग रहा है, मैट फिनिश यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। इसे भी निकाल देते हैं। काफी आप बोल सकते हो खूबसूरत स्मार्टफोन को बेकार बना रहा था, तो देख सकते हो जबरदस्त यहाँ पर व्हाइट कलर आपको मैट फिनिश है। स्मजेस वगैरह मुझे नहीं लगता आपको ये स्मार्टफोन पे जो प्रॉब्लम वगैरह देखने को मिलेगी। ग्लॉसी नहीं है, या आप बोल सकते हो मैट टाइप का फिनिश यहाँ पर दिया गया है क्योंकि काफी बढ़िया बात है। लाइट वेट स्मार्टफोन लग रहा है, मुझे लगा था 5000 mAh बैटरी है तो डेफिनेटली हैवी रहेगा, बट इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से काफी लाइट वेट लग रहा है। चलिए इसके फिजिकल ओवरव्यू की अगर हम बात करें तो फ्रंट में आपको 6.43 इंच का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है। आप देख सकते हो सेंटर पंच होल के साथ में। आपको बता दूं स्क्रीन गार्ड प्री अप्लाइड है जो कि काफी बढ़िया बात है, हर एक ब्रांड को यहाँ पर ये देना चाहिए। बैक साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपको क्वाड कैमरे का सेटअप मिल जाता है, फ्लैश देखने को मिल जाता है, Redmi की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। जबकि राइट साइड में आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन का बटन मिल जाता है, पावर ऑन एंड ऑफ का बटन मिल जाता है एंड फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको साइड माउंटेड देखने को मिलता है। लेफ्ट साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको जो है सिम ट्रे देखने को मिल जाती है। चलिए कॉन्फ़िगरेशन हम जल्दी से यहाँ पर देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसे खोल देते हैं एंड यहाँ पर आपको जो है ओके, ये भी काफी टाइट है। यहाँ पर आपको ट्रिपल कार्ड स्लॉट देखने को मिलता है जो कि मेरे हिसाब से 10-15 हजार रुपए की रेंज में आपको हर एक स्मार्टफोन पे देखने को मिलना ही चाहिए। नीचे की तरफ अगर आप देखोगे तो 3.5 हेडफोन जैक का सपोर्ट, मेन माइक्रोफोन है, टाइप सी पोर्ट है एंड मेन स्पीकर आपको देखने को मिलता है। ऊपर की तरफ अगर आप देखोगे तो डुअल स्टीरियो स्पीकर वाला स्मार्टफोन है, तो ये आपको सेकेंडरी स्पीकर देखने को मिल जाता है। एज वेल एज यहाँ पर आयर ब्लास्टर है एंड सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन यहाँ पर दिया गया है। तो ये पूरे आपके फिजिकल ओवरव्यू देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस चलिए मैं जल्दी से यहाँ पर डिवाइस को बूट अप कर लेता हूँ जब तक कि आप यहाँ पर साइड में जो है स्पेसिफिकेशन पूरे इस डिवाइस के देख सकते हो।
सो गाइस फाइनली ये डिवाइस को मैंने कुछ टाइम यहाँ पर इस्तेमाल करा हुआ एंड अपने फर्स्ट इंप्रेशन जो है आप लोग के साथ में शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके वेट डिस्ट्रीब्यूशन, इन एंड फील के बारे में। तो लिटरली मैं टोटली यहाँ पर इंप्रेस हूँ। हाँ डेफिनेटली जो है रेगुलर Redmi Note 10 जो आपका बेस वेरिएंट है इसमें आपको जो है पॉलीकार्बोनेट, ये ग्लास नहीं, आपको प्लास्टिक का बैग देखने को मिलता है, लेकिन काफी बढ़िया तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हो फ्रॉस्टेड टाइप का यहाँ पर आपको पैटर्न देखने को मिलता है। बिलीव ग्रीन वाले में शायद ग्लॉसी पैनल आता है, लेकिन व्हाइट वाले में आप देख सकते हो काफी बढ़िया तरीके से यहाँ पर उन्होंने डिजाइन करा है एंड काफी प्रीमियम इन हैंड फील यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराता है। वेट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो बिल्कुल भी मुझे डिवाइस हैवी नहीं लगा, काफी सही सा है, बहुत लाइट भी नहीं है, बहुत हैवी भी नहीं है, लेकिन काफी स्लिम है। यहाँ पर अगर आप हाथ में पकड़ते हो तो आपको फील होगा एज कंपेयर टू Redmi Note 9 सीरीज के कंपैरिजन में। एंड यहाँ पर भी अगर आप देखोगे एक एक छोटी छोटी चीजें जो है Redmi वाले लोग ने यहाँ पर आप देख सकते हो ये पैटर्न वगैरह बहुत अच्छी तरीके से यहाँ पर डिवाइस को डिजाइन करे। तो Redmi Note 10 के इन हैंड फील एंड डिजाइन को लेके मैं टोटली यहाँ पर इंप्रेस हूँ। साथ ही में अगर हम बात करें यहाँ पर इसके बाकी के चीजों के बारे में तो डिस्प्ले यहाँ पर आपको देखने को मिलता है 6.43 इंच का एक सुपर एमोलेड पैनल। पहली बार Redmi के कोई डिवाइस में इंडिया में ये पैनल को इस्तेमाल करा जा रहा है, नोट सीरीज में भी जो है पहली बार यूज करा जा रहा है। एंड डिस्प्ले लिटरली आप IPS से कंपेयर करोगे तो डेफिनेटली आपको फर्क देखने को मिलेगा एंड काफी अच्छा टच रिस्पॉन्स वगैरह देखने को मिल रहा है। ब्लोटवेयर की अगर हम बात करें तो बहुत ज्यादा ब्लोटवेयर तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन आप देख सकते हो फेसबुक है और ये थोड़े जिली वगैरह एप्लीकेशन मिल जाता है, तो इसे टैप करके रखते हैं हम अनइंस्टॉल जो है डेफिनेटली कर सकते हैं, तो ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। वैसे ऐड की क्या यहाँ पर आप बोल सकते हो सिचुएशन है वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। साथ ही में अगर हम बात करें तो MIUI टिपिकल जो मिलता है वैसे ही आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, तो टच डेफिनेटली मुझे काफी बढ़िया सी लगा है एंड डिस्प्ले की क्वालिटी भी अगर आप देखोगे काफी बढ़िया सी देखने को मिलता है। लेकिन एक और एक चीज मैंने नोटिस करा वो मैं आगे चल के आपको बताऊंगा डिस्प्ले को लेके। साथ ही में अगर हम बात करें यहाँ पर ये स्मार्टफोन की सेटिंग में जाके मैं आपको 64 GB वाले वेरिएंट में जो है आउट ऑफ द बॉक्स स्टोरेज कितना मिलेगा उसके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले तो अगर आप देखोगे तो Android 11 आउट ऑफ द बॉक्स आपको देखने को मिल जाता है एंड ये आपका MIUI 12 पे यहाँ पर ये रन कर रहा है। एज वेल एज अगर आप 64 GB में से देखोगे तो यहाँ पर आपका 18.5 GB पहले से ऑक्यूपाइड है, जो कि मेरी समझ के बाहर है। इतना स्टोरेज यहाँ पर MIUI क्यों यहाँ पर ले रहा है? तो अगर आप ओवरऑल देखोगे तो 64 GB में से आपको आउट ऑफ द बॉक्स जो है 46 GB के अराउंड ही इस्तेमाल करने को मिलेगा, क्योंकि मेरे हिसाब से 50 GB तक के तो एटलीस्ट मिलना चाहिए था। लेकिन ये MIUI की वजह से आपको जो स्टोरेज 64 GB वाले वेरिएंट में थोड़ी कम देखने को मिल रही है, क्योंकि Xiaomi को थोड़ा और जो आप बोल सकते हो MIUI को लाइटर बनाने की जरूरत है। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वगैरह का आपको यहाँ पर फीचर देखने को मिल जाता है। एज वेल एज डिस्प्ले में जाओगे तो यहाँ पर आपको जो है डार्क मोड का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, तो एमोलेड है तो डेफिनेटली आपकी बैटरी जो है कम कंज्यूम करेगा, तो ये चीज यहाँ पर एमोलेड में काफी ज्यादा आप बोल सकते हो हेल्पफुल रहता है। साथ ही में जो टिपिकल MIUI वाले आपको फीचर देखने को मिलते हैं वो सारी चीजें देखने को मिलती है। चलिए यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, मैं स्पीड बता देता हूँ इसके। आप यहाँ पर देख सकते हो, अब देख सकते हो टैप अनलॉक, टैप अनलॉक, मतलब दबाना भी नहीं पड़ा, सिर्फ रखते साथ खुल रहा है। तो ये स्पीड वन ऑफ द फास्टेस्ट बोल सकते हो आप, 12,000 रुपए की रेंज में मुझे लगा है। टैप और अनलॉक, फेस अनलॉक की अगर हम बात करें आप देख सकते हो यहाँ पर नहीं है, अब मैं देख रहा हूँ अनलॉक, टैब अनलॉक, टैब। यस फेस अनलॉक मैं बोलूंगा डिसेंट है, लेकिन फिंगरप्रिंट स्कैनर तो यार बहुत ज्यादा फास्ट है। एक बार अनलॉक, तो ये चीज मुझे यहाँ पर पर्सनली काफी बढ़िया लगी है। तो बात कर लेते हैं यहाँ पर इसके डिस्प्ले के बारे में। अगर आप वीडियो देखते हो तो यहाँ पर आपको कैसा देखने को मिलेगा, चलिए मैं सारी चीज आपको बता देता हूँ। यहाँ पर एक वीडियो प्ले कर देते हैं, पिंच इन पिंच आउट का आपको फीचर मिल जाता है एंड कुछ इस तरीके की आपको क्वालिटी देखने को मिलेगी। एंड आपको जो लाइनिंग वगैरह देखने को मिल रही है मुझे रियलिटी में देखने को नहीं मिल रही है, कैमरे में यहाँ पर ऐसा कैप्चर हो रहा है, तो उसको थोड़ा इग्नोर करना। जैसा आप देख सकते हो एमोलेड का यही फायदा है कि जो आप विंग एंगल देख सकते हो हर एक तरीके से अगर आप देखोगे तो आपको कोई भी ब्लैक कलर ग्रे कलर देखने को नहीं मिल रहा है। तो ये यहाँ पर काफी वाइब्रेंट सा डिस्प्ले, स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी अगर आप देखोगे काफी जबरदस्त देखने को मिल रही है। बेजल्स अगर आप नीचे की भी देखोगे ठीक ठाक है। पंच होल भी अगर आप देखोगे कटआउट तो इतना बड़ा सी देखने को नहीं मिल रहा है। तो कुल मिला के अगर आप वीडियो देखना ज्यादा पसंद करते हो तो डिस्प्ले पे डेफिनेटली आप इंजॉय करोगे, बिकॉज ऑफ एमोलेड डिस्प्ले तो है ही, बेजल्स भी कम है, पंच होल भी आपको छोटा देखने को मिल रहा है। तो गाइस ये तो थी बात यहाँ पर वीडियो की।
लेकिन अब ये स्मार्टफोन का जो मुझे सबसे फेवरेट फीचर है वो है इसके स्पीकर। जी हाँ, मैं जब टेस्ट आउट करा मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा था कि ये 12,000 रुपए के स्मार्टफोन में हमें ऐसे देखने को मिल रहा है। तो चलिए जल्दी से मैं कुछ आपको प्ले करके बता देता हूँ। वैसे एड्स आ रहे हैं तो इसका थोड़ा वेट कर लेते हैं, क्योंकि वीडियो कट करके नहीं बनाना है, जो रॉ फुटेज है वही मुझे आप लोग के साथ में शेयर करना है। तो चलिए यहाँ पर अब ये खत्म हो जाएगा तो आपको मैं साउंड क्वालिटी जो है बता देता हूँ। ये आप देख सकते हो। तो गाइस मुझे पता नहीं आपको यहाँ पर माइक में कैसी ऑडियो आई है, लेकिन मैं आपको कह सकता हूँ कि 12,000 रुपए की रेंज में इससे लाउड स्पीकर तो मैंने डेफिनेटली सुना हो, लेकिन जो क्वालिटी यहाँ पर आपको ऊपर और नीचे से दोनों से डुअल स्टीरियो स्पीकर में आपको आ रही है ना, वन ऑफ द बेस्ट है। फ्लैगशिप में जैसे कि आपको जो क्वालिटी देखने को मिलती है स्टीरियो स्पीकर वगैरह की, वैसा कुछ यहाँ पर आपको जो आउटपुट देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली मैं यहाँ पर ये स्मार्टफोन से काफी इंप्रेस हूँ, स्पेशली इसके स्पीकर्स को लेके। मैं यहाँ पर टोटली आप बोल सकते हो बहुत अच्छा लगा कि 12,000 रुपए की रेंज में भी अभी स्मार्टफोन ब्रांड जो है इतने अच्छे स्पीकर आपको जो है प्रोवाइड करा रहे। चलिए अब बात कर लेते हैं गाइस एक और एक चीज के बारे में, जो कि मैंने आपको बोला था आगे चल के बताऊंगा। नो डाउट डिस्प्ले यहाँ पर आपको काफी जबरदस्त देखने को मिल रहा है। 12,000 रुपए की रेंज में हमें बिलीव ही नहीं हो रहा था कि फुल एचडी के साथ में जो है Xiaomi हमें एमोलेड डिस्प्ले देगा। लेकिन एमोलेड तो ठीक है, फुल एचडी भी ठीक है, ब्राइटनेस लेवल वगैरह भी काफी सही है। लेकिन अगर आप मैं ऐसा देख रहे हो आप यहाँ पर स्क्रीन को, आपको काफी सही कलर लग रहा है। लेकिन अगर आप थोड़ा सी भी टिल्ट अगर आप करते हो ना, तो पिंकिश टाइप का आपको जो है टिंट देखने को मिलता है। थोड़ा सी आप बोल सकते हो बहुत सारे स्मार्टफोन में जो मिड रेंज में एमोलेड आते हैं उसमें ये चीजें देखने को मिल जाती है। डेफिनेटली सुपर एमोलेड डिस्प्ले, इसका मतलब ये नहीं है कि आप फ्लैगशिप वाले एमोलेड से कंपेयर कर पाओगे। तो ठीक है, मिड रेंज के हिसाब से तो काफी बढ़िया डिस्प्ले है, लेकिन यस अगर आप थोड़ा ऐसा टिल्ट वगैरह करते हो तो पिंकिश टाइप का आपको थोड़ा बहुत शेड देखने को मिलता है। आप नोटिस भी नहीं करोगे। मैं इतने सारे स्मार्टफोन देखता हूं तो मुझे यहाँ पर पता लग जाता है फ्लैगशिप में और मिड रेंज के एमोलेड डिस्प्ले में। ये चीज मुझे यहाँ पर नोटिस करा, मैं सोचा आप लोगों के साथ में शेयर कर दूं। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके कैमरे के बारे में। तो कैमरा यहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरे का सेटअप मिल जाता है। एंड आप देख सकते हो IMX582 का सेंसर देखने को मिलता है। वही Xiaomi के टिपिकल आपको जो फीचर्स देखने को मिलते हैं वो सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है। प्रो मोड है, वीडियो मोड है, फोटो मोड है, पोर्ट्रेट मोड है एंड मोर में अगर आप जाओगे बहुत सारे यहाँ पर आपको फीचर, नाइट मोड, 48 मेगापिक्सल, शॉर्ट वीडियो, पैनोरामा वगैरह देखने को मिलता है। स्लो मोशन भी है। चलिए स्लो मोशन कितने FPS पे लेता है वो मुझे यहाँ पर टेस्ट आउट करना है। ओके, तो 960 FPS 720p पे आप ले सकते हो, जो कि काफी बढ़िया बात है। मैंने इससे पहले 12,000 रुपए की रेंज में नहीं देखा हूँ। बहुत ही सही है यार। डे लाइट में अगर आप नाइट मोड बनाते हो ना, 960 FPS कमाल का है। तो एक थम्स अप Xiaomi के लिए जरूर से यहाँ पर बन जाता है। एज वेल एज बाकी के फीचर की अगर हम बात करें, वीडियो में देखते कितने वीडियो पे शूट कर पाएगा मैक्स। तो ओके, 4K 30 FPS तक के यहाँ पर आप शूट कर पाओगे, जो कि अगेन काफी बढ़िया बात है। सेल्फी कैमरा अगर आप देखोगे कुछ इस तरीके का आपको 13 मेगापिक्सल का मिलता है। एंड सेल्फी कैमरे में वीडियो रिकॉर्डिंग देखेंगे तो 1080p 30 FPS तक के आप यहाँ पर से निकाल सकते हो। तो गाइस ये तो थी यहाँ पर बात इंटरफेस के बारे में। मैंने अभी इनिशियल इंप्रेशन के लिए कुछ यहाँ पर पिक्चर्स वगैरह लिया था, जो कि मुझे आप लोगों के साथ में शेयर करना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो डे लाइट में मैंने टोटल इमेजेस वगैरह लिया हूँ। दिखने में यहाँ पर इमेजेस वगैरह में डिटेलिंग वगैरह काफी सही लग रही है। एंड कलर्स वगैरह आपको थोड़े बहुत पंची देखने को मिल रहे हैं। जो डायनामिक रेंज है प्राइस पॉइंट के हिसाब से फिलहाल के लिए यहाँ पर इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से ठीक ठाक देखने को मिल रहे हैं। एज वेल एज सेल्फी कैमरे की अगर हम बात करें तो 13 मेगापिक्सल के हिसाब से सेल्फी भी यहाँ पर ठीक लग रही है। सेल्फी के कलर वगैरह भी मुझे यहाँ पर काफी नेचुरल लग रहे हैं। तो गाइस ये थे यहाँ पर इसके इनिशियल इंप्रेशन Redmi Note 10 के, जो कि हाँ डेफिनेटली यहाँ पर अनबॉक्सिंग करने में हमें थोड़ा लेट हो गया है, लेकिन इनिशियल इंप्रेशन के हिसाब से मैं कह सकता हूँ बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट जो है Xiaomi ने लॉन्च करा है। एंड 12,000 रुपए वाला वेरिएंट स्पेशली मैं बोलूंगा एब्सोल्युटली वैल्यू फॉर मनी स्मार्टफोन है। तो डेफिनेटली इसको मैं और टेस्ट आउट करूंगा। और आपको कुछ इसकी वीडियोस वगैरह देखना है, FAQ में कुछ पूछना है या और कौन सी वीडियोस देखना है, मुझे बेझिझक होकर नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। मैं सारी वीडियोस बनाने की कोशिश करूंगा। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। एंड गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले किसी वीडियो में। जब तक के लिए थैंक यू।